देखिए दोस्तों, मैं आपको आज एक बढ़िया इंजीनियर से मिलवाने जा रहा हूँ जिसका नाम है श्री नाथूलाल जी। श्री कुछ भी लगा सकते हैं। तो ये हमारे सिविल इंजीनियर है, साइट इंजीनियर जिनको बोलते हैं। इनने दोस्तों बड़े बड़े काम करवाए हैं। TV2 पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट करवा दिया। ठीक है, तो अगर आपको भी कोई मकान वगैरह बनवाना है या कुछ भी एनीथिंग, मतलब कुछ भी प्रोजेक्ट ये खड़ा कर सकते हैं मिनटों में नहीं। हाँ, तो ये सिस्टम है इनका। तो इनको ध्यान से देख लो आप। ये शख्स है, थोड़ा चेहरा जूम करके दिखा देता हूँ। हाँ, ये दोस्तों, और ये हमारे मदन लाल जी है, इनसे मिलिए। ये हमारे स्टोर इंचार्ज है। तो अगर इनसे आप काम करवाओगे तो आपकी मजबूरी होगी, इनको भी रखना पड़ेगा। ठीक है, तो इनसे मिलिए। ये हमारे अकाउंटेंट साहब मिस्टर सोनी जी, जितेंद्र सोनी। हाँ, और ये बगल वाले हमारे मालिक साहब है, कंपनी के MD हैं ये। तो मेन तो इन्हीं से कांटेक्ट करना पड़ेगा आपको, और कोई भी किसी भी तरह का आप प्रोजेक्ट इनसे बनवा सकते हो। ये हमारे बिलिंग इंजीनियर है। धन्यवाद। है ना? और जिसकी आवाज़ आप सुनने जा रहे हो वो आपके बिलिंग इंजीनियर है। सारा तो अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगा तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।